मैं आज आपको बताऊंगा BDGB में रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। दोस्तों रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे फर्स्ट में आप लोग को यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर दे देना है। सेकंड में दोस्तों आरडीट का पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड क्या बनाना है दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं मेरा नाम नंदन है तो हम नंदन 1 2 दे दिए। इसी तरह आप अपने नाम में कोई सा भी डिजिट लगा दीजिएगा दोस्तों। सेकंड में वही सेम पासवर्ड आप लोग को यहाँ दे देना है। इतना करने के बाद दोस्तों इन्वाइट कोड, जैसा कि देख पा रहे हैं मेरा मोबाइल स्क्रीन पे शो कर रहा है, ये इन्वाइट कोड यूज कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों आई हैव रेडी एग्री पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन ना कर दे, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।